हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल लिटिल नीड्स। आज मैं रिव्यू कर रही हूँ नोवा का ये हेयर ड्रायर के बारे में। ये मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया था। इसकी जो आउटर पैकेजिंग है ये कुछ इस तरीके से है। इसका जो पैकेट है ये कार्डबोर्ड का है। इसके पैकेजिंग में सारा कुछ जो डिटेल है इस नोवा हेयर ड्रायर के बारे में वो मेंशन किया हुआ है। इसका जो प्राइस है वो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है 845 रुपीज़, पर ऑनलाइन आपको इससे भी कम प्राइस में आपको मिल जाएगा। और इसे ख़रीदे हुए मुझे 1 ईयर हो चुका है, तो मुझे अब तक मैंने इसे कितने में लिया था इसका प्राइस मुझे याद नहीं है, और मैं 1 साल से इसे यूज़ कर रही हूँ। ये इसका जो वायर है ये काफ़ी लंबा है, मतलब जितना होना चाहिए उतना अच्छा लेंथ है इसके वायर का। ये है नोवा NHP 1800 1200 वॉट का हेयर ड्रायर, और ये इस तरीके से फोल्ड भी हो जाता है इसका हैंडल, जो ट्रैवल के लिए काफ़ी अच्छा है और कहीं भी एडजस्ट हो जाएगा क्योंकि छोटा साइज़ हो जाता है। और इसका आगे का जो ये हिस्सा ये पूरी तरीके से ऐसा घूम जाता है, ये निकलेगा नहीं पर ऐसा घूम जाता है। और ये आवाज़ बहुत करता है यूज़ करने पर। ऐसे तो हेयर ड्रायर आवाज़ तो करते ही हैं, ये भी वैसे ही बहुत आवाज़ करता है। ये अफोर्डेबल प्राइस में एक अच्छा हेयर ड्रायर है, और ये हेयर को ड्राई करने में थोड़ा टाइम लगता है। 20 से 25 मिनट आपको लग जाएंगे। अगर आपके ज़्यादा ही लंबे बाल है तो ज़्यादा टाइम लग सकता है। और इसमें दोनों चीज़ें हैं, हॉट एंड कोल्ड के लिए दोनों एयर पास होते हैं इसमें जो इसका स्विच दिया हुआ है ये कुछ ऐसा, 0 पे ये ऑफ़ हो जाता है, 1 पे ये कोल्ड एयर पास करता है, और 2 पे इसका हॉट एयर आता है यहाँ से। मुझे इसमें कोई भी डिसएडवांटेज दिखा नहीं, ये अच्छे से अपना काम करता है। पर बस मुझे हेयर ड्रायर का मुझे एक ही चीज़ अच्छा नहीं लगता है कि आवाज़ बहुत ज़्यादा करता है। वैसे तो हेयर ड्रायर आवाज़ करते ही हैं, पर मुझे लगता है ये बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करता है। और मुझे वैसे समर में हेयर ड्रायर की ज़रूरत पड़ती नहीं है। समर में तो ऐसे ही बाल सूख जाते हैं, सिर्फ विंटर और रेनी सीज़न में ज़रूरत पड़ जाता है क्योंकि कहीं जल्दी से बाहर जाना पड़ता है। तो जल्दी से अगर आपको बाल सुखाना है और हेयर ड्रायर चाहिए कोई अफोर्डेबल, तो ये वाला हेयर ड्रायर आपके लिए सही रहेगा। मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें और साथ में बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जो मेरे न्यू वीडियोस आने वाले हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।